एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है और आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा इंस्टाग्राम साउंड प्रॉब्लम के बारे में। अगर आप में इंस्टाग्राम एप्लीकेशन में रील्स वीडियो को देखते हो और जब आप रील्स वीडियो को देखने के लिए जाते हैं तो साउंड नहीं आता है, तो मैं आज की इस वीडियो पर आपको इस वाली प्रॉब्लम का सोल्यूशन देने वाला हूँ। तो आज की इस वीडियो को आखिरी तक देखना। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो चलो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को ओपन करना है और रील्स वाले ऑप्शन में जाना है। तो इधर पर एक चीज़ ये हो सकता है कि आपका साउंड ओपन ना हो, जैसे कि आप इस वाले वॉल्यूम को तेज ना करी हो, तो इस चीज़ को आपको देखना है। अगर आपका ये भी तेज है तो आपको अपनी स्क्रीन पर, जब आप रील्स वीडियो देख रहे हो तो आपको स्क्रीन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे देख सकते हो साउंड बंद हो चुका है और एक और बार क्लिक करेंगे देखो साउंड चालू हो चुका है। तो कुछ इस तरह से हो सकता है कि आपका साउंड बंद हो, आपकी स्क्रीन पर गलती से आपका टिक हो गया हो, क्लिक हो गया हो, तो साउंड बंद हो चुका होगा। तो आपको इस तरह से कर लेना ऑन। तो ये देखो साउंड चालू हो चुका है। अगर आपका इधर से भी साउंड चालू है और तो भी आवाज़ नहीं आ रही है तो आपको फिर एक चीज़ और करना है। आपको प्ले स्टोर पे जाना है और अपने इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को अपडेट करना है। तो इधर पर टाइम पे इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को अपडेट करना पड़ता है। अगर अपडेट नहीं करोगे तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपडेट कर लेना है और फिर देखना है कि आपकी प्रॉब्लम सोल्व हुई या नहीं। अगर आपको अपडेट करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो आपको एक चीज़ और करना है। आपका जो इंस्टाग्राम एप्लीकेशन रहेगा उस पर आपको क्लिक करे रहना है और ऐप इन्फॉर्म का एक ऑप्शन आएगा, आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा और नीचे की तरफ क्लियर डाटा का एक ऑप्शन आएगा, क्लिक करना है और क्लियर ऑल डाटा पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको ओके कर देना। इधर पर आपका इंस्टाग्राम का पूरा डाटा क्लियर हो जाता है और एक नया इंस्टाग्राम एप्लीकेशन बन जाता है। अब आपको इसको ओपन कर लेना है। इसके बाद सिंपल सा आपको क्या करना है, अपना अकाउंट है फिर से लॉगिन करना है, क्योंकि जब आप क्लियर डाटा करोगे तो आपका जो अकाउंट है वो लॉग आउट हो जाएगा। तो आपको बढ़िया से लॉगिन कर लेना है। तो चलो हम जो है लॉगिन कर लेते हैं। जैसे इंस्टाग्राम एप्लीकेशन में लॉगिन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस वगैरह आ जाएगा। सबसे पहले आपके पास रील्स वाला ऑप्शन नहीं आएगा तो आपको एक बार बढ़िया से बैक कर लेना है कुछ इस तरह से। जैसे आप बैक करते हो तो अब आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन को फिर से ओपन करना है और जैसे आप ओपन करते हो तो आपके सामने कुछ देर में ओपन होगा। उसके बाद आपको रील्स वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। अब आपको क्लिक करना है। अब इसके बाद आपके इंस्टाग्राम में साउंड आ जाएगा 100%। तो देखो यार कुछ इस तरह से आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करो, चैनल पे ना हो तो सब्सक्राइब करो। आज की वीडियो नहीं, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।